Assalamualaikum, eighth class. Today we are going to do letter to your friend congratulating her on her success. Okay, and we also do definition of noun and pronoun. Okay, so it's your diary today. Please write down letter to your friend congratulating him on her success. It's your letter, and we also do definition of noun and pronoun. Okay, please kindly open your grammar book and here the page number is 93. Page number 93. And if you don't have grammar book, I write this letter on the board. Please you note down. Page number 93. Okay, let's start. First of all, you write examination hall, as you know that examination hall, city, A, B, C, and comma. Sorry, full stop. Next date, April, like today is 26, 2021. My dear friend, my dear friend, I was glad to know that. I was glad. Glad means khush. Khush hona. Main khush hoon. Glad means khush. I was very glad. Sorry. Very glad. Khush. Main bahut khush hoon tha. To know that ye jaan kar I was very glad to know that you have passed the MS means middle school examination. Middle school examination in the first division. In the first division. जिनके पास grammar book नहीं है, kindly वो उसको note down जरूर कीजिएगा, और जिनके पास है वो उसी बुक में से कर लीजिए, कोई भी इसमें प्रॉब्लम नहीं है. यू हैव गॉट तुमने हासिल किए हैं 750 आउट ऑफ 850 मार्क्स. तुमने 750 नंबर हासिल किए हैं 850 में से. Your marks are very high. Your marks are very high. आपने बहुत आला नंबर हासिल किए हैं. One second. Next line, you stood first in your class. You stood first in your class. तुम अपनी जमात में अव्वल आए हो या आई हो. In your school,
इन योर स्कूल यू कैन ऑल्सो जस्ट राइट इन योर स्कूल तुम अपने स्कूल में अव्वल आए हो या आई हो आई एम श्योर यू विल विन अ स्कॉलरशिप ओके कुछ ही राइट दिस देन आई रेस आई रीड दिस पैराग्राफ इफ यू हैव एनी मिस्टेक यू कैन नॉट इट आई वॉज वेरी ग्लैड टू नाउ दैट मुझे ये जानकर खुशी हुई है थी दैट यू हैव पास द एमएस means middle school 8 class तक जो education होती है हम उसको middle school कहते हैं pass the middle school examination तुमने जो है middle school इम्तिहानात pass किए हैं in the first division पहली division में you have got 750 out of 850 marks तुमने 750 marks जो है number हासिल किए हैं 850 में से your marks are very high आपके बहुत आला number आए हैं You stood first in your school. आप अपने स्कूल में अव्वल आए हो या आई हो Okay, next line. In the next line, he say, I am sure, yakeen hona. मुझे यकीन है आई एम श्योर मुझे यकीन है यू विल विन अ स्कॉलरशिप स्कॉलरशिप मुझे यकीन है कि तुम जो है वजीफा हासिल करोगे स्कॉलरशिप हासिल करोगे या करोगी आई कॉन्ग्रेचुलेट I congratulate you on your brilliant success. मैं तुम्हारी इस जो है कामयाबी पर जो शानदार कामयाबी है तुम्हें उस पर मुबारकबाद देता हूँ या देती हूँ आई पे माई कॉम्प्लीमेंट्स टू ऑल पे माई कॉम्प्लीमेंट्स टू ऑल and love to youngers सबको मेरा सलाम देना और छोटों को प्यार योर सिंसियरली योर्स Sincerely name आपने लास्ट पे नेम मेंशन करना है ओके योर सिंसियरली अपना नेम लिख लें या कोई भी स्पोज करके नेम आप लिखते हैं ओके आई रिपीट दिस पैराग्राफ आई एम श्योर यू विल यू ऑल्सो राइट आई मिस दिस वर्ड आई एम श्योर यू विल विन अ स्कॉलरशिप आई कॉन्ग्रेचुलेट ऑन यू I congratulate you. Sorry, I did miss also. I congratulate you on your brilliant success. Pay my compliments to all and love to your youngers. Your sincerely XYZ या जो भी आपने अपना name आप last पे अपना name mention करो तो ज़्यादा अच्छा है. Otherwise कोई भी आप अपना कोई भी आप suppose करके कोई भी name आप लिख सकते हो. Okay, it's your letter. Next हमने करनी है definition of noun and pronoun. नेक्स्ट हम करेंगे डेफिनेशन
ओके तो सबसे पहले जो है नाउन की डेफिनेशन और प्रोनाउन की डेफिनेशन करने से पहले आपको पता होना चाहिए कि ये किस चीज से बिलोंग करते हैं. तो सबको पता होना चाहिए ये पार्ट ऑफ स्पीच से बिलोंग करते हैं. पार्ट ऑफ स्पीच, ठीक है, ये पार्ट ऑफ स्पीच से बिलोंग करते हैं. इसकी डेफिनेशन मैं आपको लिखवाती हूँ. देयर आर सम वर्ड्स इन एवरी लैंग्वेज, ये हर जुबान में कुछ ऐसे अल्फाज होते हैं लैंग्वेज, व्हेन वी When we combine these words, जब हम इन अल्फाज को जो है वो मिलाते हैं, combine these words, they give us meaningful sentence. ये हमें एक जो है बामायनी जुमला जो है हमें मुहैया करता है, फ्राम करता है. these words are called parts of speech. ये अल्फाज जो हैं वो पार्ट ऑफ स्पीच कहलाते हैं. ठीक है, किसी भी लैंग्वेज में कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जिनको वो कहते हैं कंबाइन करके, जब हम मिलाते हैं तो एक मीनिंगफुल सेंटेंस बनता है. जो मीनिंगफुल सेंटेंस बनता है तो वो दूसरे लोग जो है उसको इजीली अंडरस्टैंड कर पाते हैं, इजीली समझ पाते हैं. तो इन वर्ड्स को इंग्लिश लैंग्वेज में हम या किसी भी लैंग्वेज में हम पार्ट ऑफ स्पीच कहते हैं. उर्दू में हम कहेंगे गुफ्तगू का हिस्सा, ठीक है, गुफ्तगू के हिस्से. तो इंग्लिश में हम इसको कहेंगे पार्ट ऑफ स्पीच. ओके, देयर आर 9 part of speech. Part of speech in English. English में जो है वो 9 part of speech है, 9 है, ठीक है. कौन कौन से हैं उसके नेम भी हम जो है वो एक दफा रिकॉल कर लेते हैं, उसके बाद हम डेफिनेशंस की तरफ आएंगे. देयर आर 9 पार्ट ऑफ स्पीच इन इंग्लिश लैंग्वेज. फर्स्ट इज नाउन. ओके, फर्स्ट इज नाउन. सेकंड प्रोनाउन. फर्स्ट इज नाउन, सेकंड इज प्रोनाउन, थर्ड एडजेक्टिव, थर्ड इज एडजेक्टिव, fourth is verb, fourth is verb, on the fifth number adverb, six is preposition, seventh conjunction, eight interjection, and last is 9 article. Okay, I repeat this. There are 9 part of speech in English language. First is noun, second is pronoun, third adjective adjective, adjective, fourth adverb, sorry verb, fifth adverb, sixth preposition, seventh conjunction, eighth number पर interjection and last is article. Okay, ये 9 है हमारे part of speech. अब जो है हमने one by one सबको करेंगे, लेकिन आज हम firstly noun और pronoun को देखेंगे. Okay, I raise this. Okay, first of all we do now.
नाउन इज द फर्स्ट पार्ट ऑफ स्पीच, ओके, जिसको आप अगर उर्दू में आपने पढ़ा होगा, जिसको हम उर्दू में इसम भी बोलते हैं, ठीक है, मीन्स नाम, नाम को हम इसम बोलते हैं और इंग्लिश में उसको नाउन कहते हैं. नाउन इज अ वर्ड, सी द डेफिनेशन, इज अ वर्ड, सॉरी, नाउन इज द नेम, नेम ऑफ एवरी पर्सन, प्लेस और थिंग. सिंपल सी डेफिनेशन है. द नेम ऑफ एवरी थिंग इज कॉल्ड नाउन. Okay, you can also write this. The name of every thing is called now. Simple सा भी आप कह सकते हो. आप ये भी कह सकते हो, is the name of every person, place or thing is called now. For example, boy, city, tree, book, desk, marker, door, many more, dog, or pen, it is. बहुत से जो है हर चीज के नाम को सिंपल से समझ आ गए. फॉर एग्जाम्पल हम इसकी एक लेते हैं, जैसे एमसीक्यूज में फॉर एग्जाम्पल आपको आ सकता है, तो वो कैसे आएगा? आपको एक सेंटेंस जैसे फॉर एग्जाम्पल दे दिया जाए, अली इज द इंटेलिजेंट स्टूडेंट, इस तरह से आपको दिया जाएगा. एक तो उसको अंडरलाइन कर दिया जाएगा, तो इस तरह से जो अंडरलाइन होगा वो आपको पता होना चाहिए. किसी भी चीज के नाम को, पर्सन के नाम को हम नाउन कहते हैं. तो यहाँ पे जो क्या है, अली नाउन है, इसी तरह स्टूडेंट, स्टूडेंट भी इधर नाउन है. तो आपको पता होना चाहिए सेंटेंस में क्या चीज है. हमेशा याद रखिएगा, नेम ऑफ एवरी पर्सन प्लेस इज कॉल्ड नाउन. तो इस तरह से अली यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे नाउन है और स्टूडेंट भी यहाँ पे नाउन है. इसे एक इस तरह आई हैव ब्लू पेन, हेयर पेन इज नाउन. ओके, द मार्कर इज ब्लैक, हेयर मार्कर इज नाउन. ये है इसकी एग्जाम्पल्स है. आई होप आपको समझ में आ गई हो. नेक्स्ट हम चलते हैं, मैंने आपसे लेसन भी सुनना है. नेक्स्ट हम चलते हैं प्रोनाउन की तरफ. सिंपल सा है प्रोनाउन भी. Quickly note down if you want. Okay. If you understand the noun, you easily understand pronoun, because ये एक दूसरे के साथ मिलते जुलते हैं. अगर आप देखो तो प्रो को प्रो मीन्स, अगर आप देखो तो प्रो मीन्स होता है फॉर, फॉर के लिए, यानी नाउन के लिए जो इस्तेमाल वर्ड्स होंगे हम उसको क्या कहेंगे, प्रोनाउन बोलते हैं. ओके, सी द डेफिनेशन, प्रोनाउन इज अ वर्ड विच इज यूज इंस्टेड ऑफ नाउन. Noun in the sentence. Sentence में वो कह रहा है कि हमने noun की जगह जो है हम pronoun use करते हैं. ठीक है, a word which is used instead of noun in the sentence, जो noun की जगह पर इस्तेमाल किया जाता है. Why we use pronoun instead of noun? Because to avoid नजरअंदाज करने के लिए, avoid the repetition of the noun.
नाउन की जो रेपिटेशन है उसको अवॉइड करने के लिए हम जो है यूज करते हैं प्रोनाउन. ठीक है, देर आर मैनी प्रोनाउन, फॉर एग्जाम्पल ही, शी, इट, आई, वी, यू, दे, ओके, एंड हिम, हर, यू, योर, देयर, देम, देयर, देम, his. There are many pronoun in English language and these are some examples. अच्छी कुछ examples हैं, ठीक है, जो हम use करते हैं. For example, इसको कैसे use करते हैं? जैसे अभी हमने एक sentence लिया, Ali is intelligent. Intelligent student. He reads in 8th class. अगर हम जैसे ऐसे लिखते हैं तो आपने नोट किया होगा, ठीक है, कि हम जो है बार बार उस शख्स का जिसके बारे में हम लिख रहे होते हैं उसका नेम हम बार बार नहीं लिख सकते. तो हम उसका रूल क्या है, हम क्या लिखते हैं, हम प्रोनाउन यूज करते हैं क्योंकि रेपिटेशन हो जाती है और सेंटेंस का जो है बैलेंस बिगड़ जाता है. दैट्स व्हाई हम नाउन को बार बार यूज नहीं कर सकते कि अली स्टूडेंट है, अली इस क्लास में पढ़ता है, ये करता है. हम नाम यूज करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट सेंटेंस में हम उसका प्रोनाउन यूज करेंगे और ये रूल है. तो याद रखिएगा हम क्यों यूज करते हैं, रेपिटेशन ऑफ नाउन को अवॉइड करने के लिए हम प्रोनाउन सेंटेंस में यूज करते हैं. ओके, इट्स योर, हम एक एग्जाम्पल भी कर लेते हैं. इतनी एग्जाम्पल काफी, ये हो गया है, काफी है. तो ये आज का आपका काम है दोनों चीजें, ठीक है. आपने लेटर भी करना है प्लस आपने डेफिनेशन ऑफ नाउन एंड प्रोनाउन करनी है. इफ यू वांट एनी क्वेश्चन रिलेटेड टू लेक्चर, अल्लाह हाफिज़ क्लास.